हरिकेन 1 सेकंड में इतना एनर्जी छोड़ता है जितना 10 एटॉमिक बम छोड़ता है। और क्या आपको पता है स्टॉर्म और हरिकेन का नाम देना शुरू हुआ था 1953 में, और यह नाम उस एरिया की रीजनल नाम होता है जिसे याद रखना आसान हो। और क्या आपको पता है यह नाम क्यों दिया जाता है? और यह नाम इसलिए दिया जाता है ताकि जो स्टॉर्म या हरिकेन उस पर्टिकुलर एरिया में आया उसे पहचाना जा सके और उसके बारे में अवेयरनेस फैलाई जा सके और लोगों को अवेयर किया जा सके और उस स्टॉर्म या हरिकेन को अच्छी तरीके से स्टडी किया जा सके। ऐसी और इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें।